हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संगीता। आज मैं एक रेमेडी बताऊंगी आप लोगों को बाल लंबे होने के लिए और जिनको गंजेपन आ गए हैं जेंट्स लोगों को। इसके लिए हमने ले लिया ये पैराशूट का 300 ग्राम का एक शीशी ऑयल, नारियल ऑयल है। और हमने ये देखिए, ये छोटा सा एक प्याज लिया, उसका रस बना लिया। और ये है मेथी दाना। इस मेथी दाने को एक रात भिगो के रखना है। ये आपको हम दिखाने के लिए रखे थे। ये देखिए, हमने पहले से ही इसको भिगो रखा था। ये 3 दिन हो गए हैं मेथी दाना को। ये देखिए, इसका अंकुर निकल आया। ये देखिए, बहुत बढ़िया अंकुर निकल आई है। बहुत आसान है। इसको मेथी दाने को रात भर भिगो के रखना है। 2 चम्मच, छोटे मीडियम साइज की 2 चम्मच हमने मेथी दाना लिया है ये। और इसको हमने भिगो के इस कपड़े के अंदर हमने लपेट दिया। और बीच बीच में थोड़े थोड़े पानी छिड़क देते थे, तो अगले दिन से इसका अंकुर निकलना शुरू हो गया। अब इसे क्या करना है, इस अंकुर वाली मेथी दाने को हम मिक्सी में पीस लेंगे। थोड़ा सा इसको हल्का सा ये ड्राई हो गया। ये देखिए, इसको पीस लेंगे हम। और इस ऑयल को हम ये गैस पर गुनगुना गरम करेंगे। हम ये मेथी दाने को हम पीस के आपको बताते हैं। इसके अंदर मेथी दाने को हम पीसेंगे। इसके अंदर पानी बिल्कुल नहीं डालना। देखिए कितना सारा पेड़ निकल आया है। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमने मेथी को पीस लिया। मेथी दाने को जो अंकुर निकाल आई थी उसको पीस लिया। अब गैस पर एक कटोरी रखा है सिल्वर का। इसमें ये ऑयल डाल देंगे हम। गैस ऑन है। तीन 300 ग्राम का ये ऑयल है। ये देखिए, सीम कर रखा हमने गैस को। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हल्का सा गर्म हुआ है। इसमें हम ये मेथी दाने को डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको मिला लेना है। अब गैस को ऑफ कर देंगे। ऐसे चलाते रहेंगे इसको। बिल्कुल मिला देना है।
मेथी की महक बहुत अच्छी आती है। आप लोगों को एक टिप्स बताते हैं, जिनको शुगर है वो लोग ये मेथी दाना इस तरह भिगो के उनको निकाल के सुबह हाफ चम्मच ले सकते हैं, तो डायबिटीज़ में शुगर का लेवल कम रहेगा। और नहीं तो ऐसे सूखा भून के इसको पीस के हाफ चम्मच रोज़ ले सकते हो, उसमें भी शुगर कंट्रोल रहता है। और एक बार गैस को जलाएंगे। आप कोई सा भी ब्रांड का नारियल तेल ले सकते हो, हमने पैराशूट का लिया है। ऐसे चलाते रहेंगे हम। अब इसको ऑफ कर देंगे और गर्म नहीं करना, इसको ठंडा करना है। अब ठंडा करने के बाद प्याज का रस डालेंगे और इसको रात को उंगली से सर में लगाना है, स्कैल्प में अच्छी तरह से। जो लोग रोज़ ऑयल यूज़ करते हो वो रोज़ लगा सकते हैं, और जो लोग रोज़ यूज़ नहीं करते सैटरडे या संडे लगा सकते हो आप लोग। इससे बाल लंबे होते हैं और शाइन भी आती है और बाल निकलते भी हैं। इसको 5 मिनट हम ऐसे छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, 5 मिनट हो गया। इसमें हम ये छोटा एक प्याज की रस इसमें डाल देंगे। ये अभी भी थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना है, ठंडा हो गया। नहीं तो प्याज का रस इसमें चेक करता, आवाज़ आती इसमें से। ठंडा हो गया। अब इसको क्या करना है, ये कांच के हमने बर्तन ले लिया। आप कोई सारी बोतल ले सकते हो, उसमें इसको डाल के रख देना है। और जब भी आप ऑयल लगाओ सर पे, ये ऑयल ही लगाओ, रात को लगाओ। और सुबह अगर आपको लगता है ये ऑयल नहीं रखना तो कोई सा भी शैम्पू से आप सर धो सकते हो। इस वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। कमेंट करके हमें बताइए ये रेमेडी आप लोगों को कैसा लगा। और इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियो डाल रखा है। प्लीज़ सारे वीडियो देखिए और हमें सब्सक्राइब कीजिए, आगे बढ़ने का प्रेरणा दीजिए। थैंक यू। इसको छानना नहीं है बिल्कुल भी, जैसा भी है ऐसे बॉटल के अंदर डाल के रख देना है। जब भी आप कभी भी ऑयल डाल लगाओ सर पे, उसी से ही लगाना, वही ऑयल लगाना, छानना नहीं है। फ्रेंड्स ये देखिए, ये ऑयल बन के रेडी हो गई है। ये जो मेथी दाना,
ये नीचे रह गई है। अगर आपका ऑयल इसमें से कम हो जाए तो आप इसमें दोबारा ऑयल गरम करके डाल सकते हो और थोड़ी सी इसमें प्याज का रस भी मिला सकते हो। आप लोग ये यूज़ कीजिए और देखिए नया बाल भी निकलेंगे, गंजेपन भी दूर हो जाएगा। कंटिन्यू इसको यूज़ करके देखिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को ये रेमेडी कैसे लगा। सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।